ये पूरी रात जो है प्रियंका को मलहम पट्टी लगाना पड़ा पानी से और आ, ये रुमाल से, बिकॉज बहुत हाई फीवर था। गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल, दिस इज़ योर्स टोडो। लेट्स स्टार्ट। रात जो है बहुत रात तक ना प्रियंका का बहुत कफिंग हो रहा था। अभी भी सुन पा रहे, अभी वो वॉशरूम पे एंड कफिंग भी हो रहा था, उसके साथ बहुत हाई फीवर था। इतना हाई फीवर कि मतलब एक टाइम पे मुझे लगा कि शायद आई हैव टू कंसल्ट डॉक्टर और समथिंग, बट मेडिसिन तो ऑलरेडी उसने लिया था तो थोड़ा बहुत उसके बाद ठीक हुआ। बट रात में नहीं था बुखार, रात में एक्चुअली वो डिस्चार्ज हुआ। जो भी हीट था, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर अराउंड 102 डिग्री सेल्सियस जो था। तो उसके बाद रात से जो है वो सोने के बाद थोड़ा थोड़ा वो डिस्चार्ज होने लगा। फिर सुबह भी होते ना होते ही फिर से उसको वो करीब 100 के करीब जो है फीवर फिर से आया हुआ है। तो मैं भी जा रहा था ब्रेकफास्ट लाने के लिए एंड आज मैं घर से ही काम कर रहा हूँ, बिकॉज ऑब्वियसली आई कैन नॉट लीव हर अलोन, बिकॉज घर पे कोई नहीं है मेरे अलावा। और जस्ट क्विकली गो गेट सम ब्रेकफास्ट, बिकॉज खाना भी बहुत ज़रूरी है इस टाइम पे, बिकॉज आप डिहाइड्रेट होता है, पानी बहुत चाहिए होता है। ये पैरासीटामोल खाने से क्या होता है, आपका एक वीकनेस भी रहता है, तो खाना बहुत ज़रूरी होता है। तो उसी का मैं बंदोबस्त भी कर रहा हूँ। मार दे उसको, मार दे मार दे मार दे, ख़त्म कर दे उसको, ख़त्म कर दो दोनों को। यही तो करना है वैलेंटाइंस डे पे, मार दो। अभी कैसे फील हो रहा है? हमेशा तो मैं बोलती हूँ अच्छा लग रहा है, बट फीलिंग फुल। अच्छा लग रहा है, पर अभी तो बुखार अभी भी 100 है ना। नहीं, हमेशा हमेशा मैं बोलती हूँ ना अच्छा लग रहा है, बट टुडे आई एम सेइंग अच्छा नहीं लग रहा। क्या देख रही हो? एज ऑलवेज रील्स और शॉर्ट्स। ठीक से अगर रील्स और शॉर्ट्स देखती ना मेरी, तो मेरा मिलियन क्रॉस कर जाता है। सो ऐसे जो है हम लोग अपना वैलेंटाइंस डे बिता रहे हैं और डेट के लिए शायद हम लोग जाएंगे डॉक्टर के पास। वही होगा हम लोग का डेटिंग प्लेस, राइट? चीयर्स। कुछ नहीं तो कॉफ़ी सही। इसकी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि टैबलेट को सॉलो करना। प्लीज डोडो प्लीज। ये बस इसमें ही जो है ना 1 घंटा लगा देगी। चलो, गुड गुड गर्ल। तो अभी शाम को मैं सडनली जब रूम में आया, देखा कि प्रियंका सज रही है। तो मैं एक्चुअली बाहर पे काम कर रहा था, आज वर्क फ्रॉम होम था मेरा। तो मैं जब अंदर आया रूम के अंदर आने के बाद सडनली मुझे दिखा कि प्रियंका इधर पे है और वो भी सज रही है। तो मैं देख के चौंक गया, क्योंकि अभी कुछ देर पहले भी शी वॉज कम्प्लीटली मतलब सोई हुई थी। बुखार था, मेडिसिन भी ली, पर मेडिसिन का जब काम करना शुरू हुआ शी केम बैक इन हर फॉर्म। ये देखिए, एकदम देख के लग रही है बच्ची है, हालांकि वो है नहीं। बच्ची माय फूड। बच्ची है, हालांकि वो है नहीं। और अभी जो है मुझे आई होप कि ऐसा ही रहे, एटलीस्ट और बुखार ना आए, बट पता नहीं क्या होगा रात को जाके। तो अभी जो है हम लोग थोड़ा बहुत खाएंगे शाम को। हालांकि उसने दोपहर को खाया हुआ है, मैंने बहुत डांटने के बाद उसने जो है जितना मैंने खाना दिया था सब उसने खाया। इसलिए जो है उसका मेडिसिन का भी जो है इफ़ेक्ट शायद अच्छा हो रहा है और उसको वीकनेस भी उतना ज़्यादा फील नहीं हो रहा है। पर देखते आगे जाके क्या होता है। घर पे बनाई हुई है मैगी और था पहले का चिली चिकन। मैंने बहुत बार बताया कि नहीं खाने के लिए, पर इसका जो है तो अभी मतलब सुनना नहीं है। अभी तबीयत ख़राब भी है, कुछ भी होता है तो बस बोलेगी कि खाने नहीं दे रही, ये वो सब। मेरा जो है अभी तक इधर पे काम चल रहा है एंड मैं भी खाऊंगा, बट मैं खाऊंगा खिचड़ी जो कल बना हुआ था, क्योंकि मुझे ये खाने का मन नहीं है वैसे भी। जब भी आपको बुखार होता है ना, सबसे ज़्यादा जो चीज़ आपको अच्छी लगती है वो है कोई भी तीखा खाना। ठीक है, आपको पता नहीं रहता कि आप खा पाएंगे कि नहीं, बट ऑलवेज जो है वो तीखापन खाने में आप एक्सपेक्ट करते हैं ताकि आप खाना
खा सके, नहीं तो बिकॉज ऑफ एंटीबायोटिक्स एंड ऑल जो होता है कि एक लेयर पड़ जाता है आपके टंग में, तो कोई भी खाने का टेस्ट नहीं आता है। तो वही सेम हाल अभी प्रियंका का भी है, उसको भी जो है अभी कुछ ज़्यादा खाने का मन नहीं है जिसमें तीखापन ना हो या फिर थोड़ा बहुत मीठा ना हो, समथिंग विच इज़ मतलब थोड़ा ओवरली टेस्ट करे, ऐसा चीज़ जो है उसको वही भी पसंद आ रहा है। तो उसके लिए जो है मैंने सोचा कि तीखा तो खाना नहीं चाहिए इस टाइम, बट कुछ ऐसा खाना खाएंगे जिसमें थोड़ा बहुत तीखापन भी रहेगा, थोड़ा मिठास भी रहेगा। तो इसलिए जो है मैंने क्या किया, डिनर के लिए एक तड़का लेके आया और रोटी भी है साथ में, और थोड़ा बहुत जो है अमित अगर आपको बताए, मैं दिखाऊंगा आपको कैसा है, वो लेके आए हुए, वो लोग हम लोग करेंगे आज डिनर। प्रियंका को जो है अभी फिर से फीवर आया हुआ है और कल शायद मुझे लग रहा है फाइनली डॉक्टर के पास लेके जाना ही पड़ेगा। ये व्लॉग इसलिए थोड़ा छोटा हो रहा है, आई एम नॉट श्योर कल व्लॉग आने वाला भी है या क्या नहीं, बट आई विल ट्राई टू कीप यू गाइस पोस्टेड अगर सब ठीक रहा। इफ़ नॉट प्लीज़ बेयर विद मी, यू विल गेट टू सी ब्लॉग्स इन द कमिंग डेज एंड एटलीस्ट मैं कम्युनिटी पोस्ट में कुछ अपडेट डाल दूँगा। एंड विद दैट सेड, अगर आप ये व्लॉग देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसा लग रहा है आपको, एंड डू सब्सक्राइब टू आवर चैनल, क्लिक द बेल आइकन, एंड दिस इज योर्स डोडो, सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग, अंटिल देन बाय बाय।